देख सकते हैं कैमचन का साउंड आ रहा है इसमें। कैमचन रजिस्टर का प्रॉब्लम होता है इसमें। चलिए दिखाते हैं आपको हम। साउंड सुन सकते हैं आप लोग। ये एडजस्टर हुआ, दूसरा वाला एडजस्टर डाल देंगे और ठीक हो जाएगा। अब सुनिए साउंड। मक्खन हो गया, मक्खन। काम नहीं है ये वाला। ओके, लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए।